दिनेश भाई कल पहुंचे थे, लेकिन कल भंडारा नहीं लगा पाए। बहुत खतरनाक हादसा हुआ था। वो हमसे साथ वाले सीवरे वाले ही थे, मतलब जानकारी थे, और हमारे साथ साथ ही चल रहा था उनका टेम्पो, थोड़ा सा बस 5-10 मिनट के गैप में। पर हमारी सेवा भी चालू है, लेकिन मैं बहुत बहुत आभारी हूँ। हम गंगोत्री भी नहीं जा पाए क्योंकि कल कई लड़के सदमे में थे, लेकिन सब भाइयों के प्यार से अभी तक इतनी ही सेवा कर पाए हैं। क्योंकि हमने 5 तारीख का टाइम दिया था, तो इसलिए हम रुक गए हैं गंगोत्री के लिए। ये 5 तारीख तक भंडारा तैयार हो जाएगा हमारा। लेकिन आज भी हमने कई कावड़ियों को खाना खिलाया है, तो वो बर्तन उन्हीं के हैं और वो कावड़े भी उन्हीं की हैं।